Cutting across party lines, there is a growing call that the government of the day needs to look into the atrocities Dalits face and take some action. Parties today lashed out at the ruling dispensation. The Bharatiya Janata Party had not expected the protests by Dalit community in Gujarat and UP to get serious ahead of the assembly elections in UP and other states in 2017. BJP's problem began earlier in July when 4 Dalit youth were stripped and flogged at Gujarat's Una. The protest spread rapidly to other parts of the state, sometimes taking a violent turn. In a unique turn, the community members started dumping carcasses of cows outside the government offices, asking Gau Rakshak to dispose of the dead animals. While Mayawati cornered BJP in parliament over the issue, thousands took to streets in the state raising anti-BJP slogans. गुजरात में जो दलित उत्पीड़न हुआ, महाराष्ट्र में हुआ, हरियाणा में हुआ, उत्तर प्रदेश में हुआ और उसके बारे में जो भारतीय जनता पार्टी का रवैया है वो बहुत ही निंदाजनक रहा है। उनका खुल के दलितों का सपोर्ट नहीं किया और जिन्होंने किया उनकी निंदा भी नहीं की और सब हद पार कर गए। इनके अपने विधायक, भारतीय जनता पार्टी के विधायक, वो कहते हैं कि जो गुजरात में हुआ ठीक हुआ और भविष्य में भी अगर दलित इस तरह से करेंगे तो उनके साथ फिर यही बर्ताव होगा। और शर्म की बात यह है कि भारतीय जनता पार्टी या देश के प्रधानमंत्री ऐसे बयानों पे कोई भी लगाम लगाने के लिए ना हिदायत देते, ना आज तक कभी मन की बात जो बार बार करते रहते हैं हर महीने, ना उसमें कभी इस बारे में चर्चा की। जाहिर है ये सब इन लोगों के इशारे पे होता है और जो भी कहते हैं इस तरह के बयान, आपत्तिजनक बयान दिए जाते हैं, ये भारतीय जनता पार्टी की अपनी नीति के अनुसार। सर मुझे लगता है नहीं, दलितों पर अत्याचार हो रही बात सही है और आज ही हो रहा है ऐसा नहीं, इसके पहले भी अत्याचार हो रहा है। इसका मतलब अत्याचार होना चाहिए, इसमें समझना नहीं हुआ। ऊना में भी अत्याचार हुआ, उत्तर प्रदेश में अत्याचार हुआ, मध्य प्रदेश में हुआ, बुलंदशहर में हुआ, महाराष्ट्र में हुआ। जगह जगह पर दलितों पर इसलिए अत्याचार हो रहे हैं कि आज भी समाज में कास्टिज्म पनप रहा है। कास्टिज्म की जो कास्टिज्म हर बहुत सारे लोगों के मन में आज भी छिपा हुआ है, इसलिए अत्याचार हो रहे हैं। जो मतलब भारतीय जनता पार्टी के एमपीज ने मतलब दलित अत्याचार पर जो भूमिका ले ली है, सही बात है कि अत्याचार हो रहे हैं और सरकार ने मतलब दलितों की सुरक्षा करनी चाहिए। जिस तरह SC/ST पार्लियामेंट्री फोरम में इस विषय पर बहुत बार चर्चा भी होती है और दलितों के सवालों को लेकर SC/ST पार्लियामेंट्री फोरम काम करता है। इसलिए भारतीय जनता पार्टी के एमपीज ने शायद ये भूमिका रख दी होगी कि अत्याचार हो रहे हैं और उसका सरकार ने सही सामना करना चाहिए।